Hello students, welcome to my channel. In this lecture, we will discuss a very important article which is Hartley oscillator. Before discussing in detail, firstly we will draw its circuit diagram. So firstly we have an amplifier circuit. In this amplifier circuit, we will use a NPN transistor which is in common emitter mode, and we will draw a voltage divided biasing circuit. So this is a resistance R1 and this is a resistance R2. Clear? So now here we have one more resistance which is RE, and we have a parallel capacitor to RE which is CE. Clear? So now these are grounded and we connect with the earth. ठीक है? So now जब बच्चों हमने एम्पलीफायर वाला चैप्टर पढ़ा था तो उस टाइम हमने यहाँ पे एक रेजिस्टेंस आर सी लगाया था. ठीक है? बट नाउ वी विल अटैच आर एफ सी विच इज रेडियो फ्रीक्वेंसी जॉक कॉइल. क्लियर? आई विल एक्सप्लेन इट्स फंक्शनिंग एंड विच इज दिस सर्किट इज कनेक्टेड टू अ वोल्टेज सप्लाई विच इज प्लस VCC, and we also attach here a key to control the flow of current. ठीक है? तो हमने यहाँ पे क्या कर दिया बच्चों, एक की लगा दी. ठीक है? वो जस्ट ऑन ऑफ की लिए हमने लगा रखी है. सो नाउ वी हैव अ कपलिंग कैपेसिटर विच इज C2. सो दिस विल कपल दिस एम्पलीफायर विद द ट्यून सर्किट which formed by the combination of two inductor coils and one variable capacitor. We have this is, so now we have, this is a tuned circuit formed by, suppose this is L2 and this is L1 and this is variable capacitor C. ठीक है? तो हमने यहाँ पे क्या किया, एक coupling capacitor लगा दिया C2. बच्चों हमारा क्या है, coupling capacitor. तो फंक्शन क्या होता है कपलिंग कैपेसिटर का इस केस में? सो इट विल ब्लॉक ऑल द डीसी कंपोनेंट्स एंड इट विल अलाउ द लो रेजिस्टेंस पाथ टू द फ्लो ऑफ एसी कंपोनेंट्स टू द ट्यून्ड सर्किट. क्लियर? सो नाउ फर्दर वी हैव वन मोर कैपेसिटर विच इज C1 दैट इज कनेक्टेड टू द ट्यून्ड सर्किट लाइक दिस. ठीक है? तो हमने क्या किया, इस सर्किट को, ट्यून्ड सर्किट को C1 कैपेसिटर के साथ कनेक्ट करके उसको फर्दर किसके साथ कनेक्ट कर दिया, बेस ऑफ दैट ट्रांजिस्टर के साथ कनेक्ट कर दिया. ठीक है? वी हैव वन मोर कनेक्शन विच इज दिस वन. सो ये हमारा था ग्राउंड पोटेंशियल, ग्राउंड टर्मिनल था. ठीक है? अर्थ किया हुआ था हमने, तो हमने L1 और L2 के बीच कोई पॉइंट ले लिया तो उसको भी हमने ग्राउंड कर दिया. ठीक है? इसका फंक्शन क्या है, आई विल एक्सप्लेन द डिटेल. क्लियर? सो नाउ वी हैव दिस स्ट्रक्चर फॉर द हार्टली ऑसिलेटर. अगर मैं इसको बताऊं आपको, यहाँ पे हमारे पास मेन कंपोनेंट्स तीन हैं. दिस इज वोल्टेज डिवाइडर बायसिंग सर्किट विच विल एक्ट लाइक एज अ एम्पलीफायर, एंड दिस इज वॉट, दिस इज अवर ट्यून्ड सर्किट विच इज यूज टू प्रोड्यूस द ऑसिलेशंस. एंड थर्ड कॉम्पोनेंट्स वी हैव टू कैपेसिटर्स विच आर कॉल्ड एज द कपलिंग कैपेसिटर्स. क्लियर? So now, circuit, we will select the values of R1, R2, this resistance RE in such a way that we will fix the operating point. Also, we will avoid the condition of thermal runaway. ठीक है बच्चों? So now, this is what? This is capacitor C2. And for the capacitor, we know that its resistance is how much? 1 by omega C. For the DC components, we know the frequency is 0. It means that for the DC components, what is the resistance provided by the capacitor? It will provide the infinite resistance. So, इसका मतलब ये हुआ, amplification होने के बाद यहाँ पे अगर कोई signal आ रहा है, अगर वो DC है तो C2 उसको क्या कर देगा, block कर देगा. But if the signal at the collector of the transistor, तो ये उसको क्या करेगा, it provides provides low resistance path to AC. ठीक है?
means capacitor C2 will provide low resistance path to the AC components, but it will block the DC component because of it the zero frequency of the DC. Clear? So now the signal will reach here, and the when the signal will reach here, it will charge the capacitor C. As the C is fully charged, it will discharge through the L1 and L2. Clear? So when the capacitor will discharge through L1 and L2, हमने पढ़ा हुआ एक article बच्चों. So we have simple LC circuit. Clear? It will produce the oscillations which is given by, its frequency is given by 1 by 2 pi under root of LC. But now in this case, what we have? In this case, we have two inductances like this. Clear? So what will be the frequency in this case? The frequency will be L1 plus L2 plus 2M. So now we have one more factor which is capital M, which is called as the coefficient of mutual inductance. Clear? That we will discuss in the derivation part. ठीक है? तो frequency oscillations इस tuned circuit ने पैदा कर दी. But वो होंगी किस तरह की बच्चों? होंगी वो किस तरह की? इस तरह की. ये किस तरह की oscillations है? These are damped oscillations. ठीक है? Damped oscillations बच्चों क्या होती हैं? जिनका magnitude with the time क्या होता जाता है? Decrease होगा. ठीक है? But हमें चाहिए क्या? हमें चाहिए undamped oscillations. हमें चाहिए undamped oscillation. That हमें चाहिए undamped oscillations. ठीक है? तो damped oscillations को undamped बनाने के लिए हमने क्या किया है? एक component लिया है output का, that is given to the input of the amplifier, which is feedback component, that I will discuss. So now उस feedback करने के बाद हमें क्या है, जो यहाँ पे हमारे losses हो रहे हैं उनको overcome करने के लिए हमें एक signal आ रहा है, extra signal. ठीक है? That we will discuss. Now, so in this case we have one more capacitor C1. This is also called as the coupling capacitor. This is called as coupling capacitor. So, ये coupling कहां से कहां तक कर रहा है? From the tuned circuit to the base of the transistor. Clear? It will also block the DC signals. So, suppose ये हमारे पास DC supply है. तो यहां से अगर कोई इस तरह के circuit के लिए कोई DC component आता है, तो ये उसको क्या कर देगा बच्चों? Block कर देगा. ठीक है? But it will help in the flow of AC signals. Clear? So, now what we have? We have one more parameter. This is RFC, which provide biasing to the collector of the transistor, and it also prevents the flow of AC signals to the DC supply. Clear? तो ये यहाँ पे जो हमारे पास AC signals आएंगे, तो उनको ये इस तरफ जाने के लिए block कर देगा, and the signals will move in this way. Clear? तो बच्चों अब इसकी working देखते हैं, क्या है? This is C1. So now, तो जब वर्किंग हम इसकी देखते हैं, तो हमारे पास क्या है? सबसे पहले हम क्या करेंगे? इस की को क्या कर देंगे? ऑन कंडीशन में कर देंगे. की के को हम किस कंडीशन में कर देंगे बच्चों? ऑन कंडीशन में कर देंगे. ठीक है? सो एज द की इज कनेक्टेड, मींस इसको हमने किस कंडीशन में कर दिया? ऑन कंडीशन में कर दिया. तो ये एम्पलीफायर अपना काम स्टार्ट कर देगा. ठीक है? सो विद द एम्पलीफायर वी हैव सम सिग्नल्स एट द कलेक्टर which will move towards the tuned circuit through the capacitor C2. ठीक है? And they will charge the capacitor capital C. So when this capacitor is fully charged, we have seen the LC circuit in the lower classes. तो ये अब जो capacitor पूरी तरह charge हो जाएगा, and it will discharge through L2 and L1. Clear? And it will produce the oscillations of the frequency L1 plus L2 plus 2 M into C. ठीक है? And the oscillations in this case are damped in nature. उनका magnitude लगातार decrease होता जाएगा. तो हमने क्या किया? हमने क्या किया? इन दोनों inductor coils के बीच में से एक हमने ये component ले लिया. अगर हम इस circuit को ध्यान से देखें, this L1 forms the part of input circuit. तो हमने बच्चों यहाँ पे क्या किया? This is L2. तो इसके parallel हमने एक inductor coil और लगा ली, which is L3. So
हमने क्या किया, जब कैपेसिटर डिस्चार्ज होगा एंड द पोटेंशियल विल कम अक्रॉस L1 एंड L2, सो वी हैव टेकन आउटपुट फ्रॉम L2 बाय यूजिंग अनदर कैपेसिटर, सॉरी अनदर इंडक्टर विच इज L3, एंड द वोल्टेज अक्रॉस L1 इज गिवन टू द बेस ऑफ द ट्रांजिस्टर. इट मीन्स दैट वोल्टेज अक्रॉस L1 फॉर्म्स आ फीडबैक सिग्नल. ठीक है, हमने फीडबैक एम्पलीफायर्स में पढ़ा है. इन ऑर्डर टू मेक द ऑसिलेशंस इन अ वेटर वे, सो हम क्या करते हैं, आउटपुट सेक्शन में से कुछ फीडबैक ले लेते हैं एंड उसको फिर वापस किस में भेज देते हैं, इनपुट सर्किट में भेज देते हैं. ठीक है, ये हमने पढ़ा है. देखो, दिस इज सिंपल एम्पलीफायर, दिस इज इनपुट, दिस इज आउटपुट. तो हमने क्या किया, आउटपुट में से कुछ फीडबैक ले लिए बच्चों. ठीक है, और दिस इज व्हाट, दिस इज दी फीडबैक नेटवर्क. तो हमने आउटपुट में से एक फीडबैक नेटवर्क के थ्रू एक सिग्नल लिया और उसको फिर वापस किस में भेज दिया, टू द इनपुट ऑफ द एम्पलीफायर. हमने पढ़ा है एम्पलीफायर्स में, इसकी वजह से उसकी परफॉर्मेंस में हमें काफ़ी फायदा होता है. ठीक है, तो हमने क्या किया यहाँ पे, L2 के कॉरस्पॉन्डिंग तो हमने आउटपुट ले ली, L1 के कॉरस्पॉन्डिंग जो हमारे पास वोल्टेज थी उसको हमने किसको भेज दिया, फॉर द इनपुट ऑफ द ट्रांजिस्टर. मीन्स वोल्टेज अक्रॉस L1 इज अ फीडबैक सिग्नल. ठीक है, तो इसकी वजह से हमारे पास यहाँ पे कुछ ना कुछ एक्शन होगा एंड एक्स्ट्रा सिग्नल विल कम विच विल कवर द लॉसेज एंड वी हैव द अनडैम्प्ड ऑसिलेशंस. क्लियर, सो नाउ इसको मैथमेटिकली हम डिस्कस करते हैं. वी हैव मैथमेटिकल एक्सप्रेशन फॉर फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑसिलेशंस. तो मैथमेटिकल एक्सप्रेशन देखना है बच्चों हमें ध्यान से, कि ये कैसे ऑसिलेशंस आएंगी और उनकी फ्रीक्वेंसी कितनी होगी. ठीक है, तो ये हमारे पास काफ़ी कॉम्प्लेक्स सर्किट है, हम इसका एक सिंपल सर्किट बनाते हैं इन टर्म्स ऑफ एच पैरामीटर. मैं थोड़ी सी स्पेस बना लेता हूँ यहाँ पे. तो ये हमारा गया था R2. ठीक है, तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, ये जो हमारे पास क्या है, दिस इज व्हाट, दिस इज दी एम्पलीफायर. तो हम एच पैरामीटर की टर्म्स में एम्पलीफायर का सर्किट बनाते हैं. सो वी हैव दिस वन, दिस इज दी स्टैंडर्ड मेथड टू ड्रॉ द सर्किट. क्लियर, तो ये बच्चों हमारा क्या हो गया, दिस इज HIE, दिस इज व्हाट, दिस इज द इनपुट वोल्टेज विच इज द वोल्टेज अक्रॉस बेस एंड एमिटर. ठीक है, इसको मैं लिख सकता हूँ BBE. ठीक है, एंड दिस इज व्हाट, इसको एक और तरीके से देखें, मैं बताता हूँ अभी आपको. दिस इज द वोल्टेज सोर्स एंड दिस इज करंट सोर्स एंड इसके साथ जो रेजिस्टेंस है, दिस इज व्हाट, HOE बच्चों. ठीक है, दिस इज द स्टैंडर्ड मैथड टू राइट डाउन द एच पैरामीटर सर्किट फॉर द एम्पलीफायर. क्लियर, सो नाउ इन दिस केस यहां पे हमारे पास ये हमारे पास बच्चों क्या है, बेस, दिस इज व्हाट एमिटर एंड दिस इज व्हाट कलेक्टर. ठीक है, अब यहां पे जो इनपुट वोल्टेज है, यहां पे आउटपुट करंट है. सो हाउ मच करंट इज देयर, करंट इज IC. ठीक है, हमने बच्चों चार पैरामीटर पढ़े हैं, HIE, HRE, HOE एंड HFE. ठीक है, सो व्हाट इज HRE? HRE इज रिवर्स वोल्टेज गेन, मतलब इनपुट वोल्टेज डिवाइडेड बाय आउटपुट वोल्टेज. इन केस ऑफ कॉमन एमिटर सर्किट व्हाट इज द इनपुट वोल्टेज, इनपुट वोल्टेज इज वोल्टेज बिटवीन बेस एंड एमिटर, दिस इज बेस एंड एमिटर. क्लियर, एंड डिवाइडेड बाय आउटपुट वोल्टेज. सो इफ वी राइट डाउन फ्रॉम दिस एक्सप्रेशन, what is our VBE? It will be HRE into बच्चो VO. तो ये हमारी जो सप्लाई है which is VBE, इसको हम क्या लिख सकते हैं, HRE into VO. ठीक है, और दूसरा हमारे पास क्या है बच्चों, देखो this is HFE. HFE is what? Forward current gain. Current gain मतलब हमारे पास current from the output divided by current from the input. आउटपुट हमारे पास क्या है बच्चों, कलेक्टर, क्योंकि मीटर हमारा कॉमन है. तो इनपुट करंट क्या है बच्चों, IB. तो इसको क्या लिख सकते हैं, IC is HFE into IB.
ठीक है। तो ये हमारा करंट है विच इज IC, इसको हम और क्या लिख सकते हैं, HFE इनटू बच्चों IB, ठीक है। तो ये सर्किट तो हो गया हमारा सिर्फ इस पोर्शन के लिए, ठीक है। और बाकी जो चीजें हमने लगाई हैं हम इस तरह से अटैच कर देंगे उसके साथ। एक तो हमने लगाया ये देखो, ये हमारा क्या है, एमिटर पोर्शन, दिस इज एमिटर एंड दिस इज व्हाट कलेक्टर, दिस इज बेस। बेस सॉरी कलेक्टर से लेके एमिटर तक अगर हम देखें तो हमने क्या लगा दिया, L2 लगा दी। सो दिस इज एमिटर, दिस इज कलेक्टर। सो वी विल, मैं इसको साफ कर देता हूं। सो वी विल कनेक्ट हियर एन इंडक्टेंस कॉइल विच इज L2 विद द कलेक्टर, ठीक है। कुछ नहीं किया मैंने, सिंपल किया है, कलेक्टर और एमिटर के बीच में वो लगा दिया जो जहां पे लगाया हुआ है, ठीक है। यहाँ पे हमारे पास दिस इज कलेक्टर, दिस इज एमिटर, तो इसके बीच में बच्चों क्या लगाया, सिंपल L2 कॉइल लगी, तो मैंने यहाँ पे L2 कॉइल लगा दी, ठीक है। और दूसरी तरफ देखें, दिस इज बेस, बेस से लेके अगर हम जाएं अप टू द एमिटर, हमारे पास क्या लगा है, रास्ते में एक L1 इंडक्टर लगी है, तो हम बेस और एमिटर के बीच में बच्चों क्या लगा देंगे, वी विल अटैच L1, ठीक है। तो ये L1 होगी, दिस इज L2, ठीक है। और देखो दिस इज व्हाट, दिस इज बेस, एक तो हम इस रास्ते से गए और अब हम जाएंगे दूसरे रास्ते से लाइक दिस। तो बेस से चले, इस रास्ते से हम कलेक्टर के पास चले गए, तो हमारे को रास्ते में क्या मिला, दिस इज कैपेसिटर। सो दिस इज बेस, दिस इज कलेक्टर, वी विल पुट हियर अ कैपेसिटर, ठीक है। सो दिस इज आवर वेरिएबल कैपेसिटर कैपिटल सी, ठीक है बच्चों। तो इस सर्किट को अब हम नहीं पढ़ेंगे क्योंकि इसका इक्विवेलेंट इजी जो मेथड है, हमने एच पैरामीटर की हेल्प से हमने इक्विवेलेंट सर्किट बना लिया, तो हम इसको सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो मैं इसको साफ करता हूँ, ठीक है। सो नाउ अब इन दिस केस व्हाट वी हैव, दिस इज इनपुट इम्पीडेंस, दिस इज एच आर ई वी बी ओ, इसको खत्म कर देते हैं, इसको आई सी भी नहीं लिखेंगे, इसको लिखेंगे हम एच एफ ई इंटू आई बी, ठीक है बच्चों। ये हमारी होगी वन बाई एच आर ओ एच ओ ई एंड दिस इज एल वन एल टू एंड सी, ठीक है। अगर हम बात करें एच पैरामीटर्स की, वी हैव फोर एच पैरामीटर्स, एच आई ई एंड सेकेंड वन इज एच एफ ई, नेक्स्ट इज एच आर ई एच एफ ई एंड द लास्ट वन इज एच ओ ई, ठीक है। अब दीज आर द स्टैंडर्ड पैरामीटर्स ऑफ द ट्रांजिस्टर एंड फॉर अ पर्टिकुलर ट्रांजिस्टर, जैसे उसकी नेमिंग्स होती हैं उनके कॉरेस्पॉन्डिंग इनकी वैल्यूज क्या रहती हैं, फिक्स रहती हैं, ठीक है। द वैल्यू ऑफ एच आई ई, एच आई ई वॉट, इट इज द इनपुट इम्पिडेंस, इट्स वैल्यू इज रफली 1000 ohm, ठीक है। एंड द वैल्यू ऑफ एच आर ई विच इज रिवर्स वोल्टेज गेन, इट्स वैल्यू इज 3 × 10⁻⁴, बिकॉज इसका यूनिट तो होता नहीं, दिस इज गेन, गेन इज वॉट, इनपुट वोल्टेज टू द आउटपुट वोल्टेज, इट इज सिंपली अ रेशियो, इट्स वैल्यू इज हाउ मच, 3 × 10⁻⁴, ठीक है बच्चों। सो वॉट इज एच एफ ई, एच एफ ई इज फॉरवर्ड करंट गेन, इट इज अगेन अ रेशियो, इट्स वैल्यू इज बच्चों रफली 250, ठीक है। एंड द लास्ट वन विच इज एच ओ ई, एच ओ ई इज वॉट, मैं लिख देता हूं आउटपुट एडमिटेंस, एडमिटेंस बच्चों इज वन ओवर रेजिस्टेंस, इट हैज द डायमेंशंस ऑफ कंडक्टेंस, सिंपली इट इज सिंपली वन ओवर रेजिस्टेंस। तो इसकी वैल्यू बच्चों क्या होती है, दिस इज रफली 3 × 10⁻⁶ ओम इनवर्स, ठीक है, मींस इट इज इन द ऑर्डर ऑफ 10⁻⁶, ठीक है। तो दीज आर द वैल्यूज ऑफ ऑल द फोर पैरामीटर्स, इफ वी टॉक अबाउट एच आर ई, दिस वन एंड दिस वन, ठीक है बच्चों। तो इन दोनों केसेस में दीज वैल्यूज आर वेरी स्मॉल, इफ दीज वैल्यूज आर वेरी स्मॉल, इट मीन्स दैट दिस वोल्टेज सोर्स इज वेरी स्मॉल, बिकॉज द वैल्यू ऑफ एच आर ई इज 3 × 10⁻⁴, इट मीन्स दिस वैल्यू इज
वेरी स्मॉल. ठीक है. ऑल्सो दिस वैल्यू एच ओ ई इज वेरी स्मॉल. इट मीन्स दैट 1 ओवर एच ओ ई विल बी इन द ऑर्डर ऑफ 10^6. अगर हम इसको उल्टा कर दें तो ये क्या बनेगा बच्चों, 1/3 × 10^-6. तो ये ऊपर जाएगा 3 × 10^6/3 विच इज 0.3 × 10^6. सो रफली ये बना 3 × 10^5. मीन्स द वैल्यू ऑफ 1/HOE इज वेरी लार्ज. इट इज रफली 3 × 10^5. ठीक है. तो मैं आपको एक चीज बताता हूँ. सपोज दिस इज पॉइंट ए, दिस इज पॉइंट बी. ठीक है. इन दोनों के बीच अगर कोई रेजिस्टेंस लगी हुई है, ठीक है, इफ दिस रेजिस्टेंस आर इज वेरी स्मॉल, मतलब अप्रोक्सीमेटली टेंडिंग टू जीरो, तो इस सर्किट को हम क्या कर देते हैं बच्चों, शॉर्ट कर देते हैं. तो इसको क्या बोलते हैं हम, शॉर्ट सर्किट. कब बोलते हैं, व्हेन रेजिस्टेंस टेंड्स टू जीरो. ठीक है. एंड सेकंड पॉइंट इज इफ रेजिस्टेंस टेंड्स टू इंफिनिटी देन वी कॉल इट एज ओपन सर्किट. तो ये रेजिस्टेंस इतनी ज़्यादा हो जाएगी कि अगर करंट को इधर से इधर जाना चाहता है तो वो नहीं जा पाएगा. एंड दिस विल जस्ट एक्ट लाइक एज एन ओपन सर्किट. ठीक है. अब हमारी जो डायग्राम है बच्चों, इस केस में हमारे पास क्या है, दिस इज 1/HOE. 1/HOE मीन्स दिस इज वेरी हाई रेजिस्टेंस. इन्फाइनाइट तो नहीं है, मतलब वेरी हाई रेजिस्टेंस. वेरी हाई रेजिस्टेंस मीन्स दिस रेजिस्टेंस विल एक्ट लाइक एज अ ओपन सर्किट और शॉर्ट सर्किट. एक्ट लाइक एन ओपन सर्किट. तो ये किसकी तरह एक्ट करेगा, लाइक अ ओपन सर्किट. ओपन सर्किट मतलब ऐसे लगेगा यहां पे कोई रेजिस्टेंस है ही नहीं. ठीक है. तो हमारे पास इस तरह की डायग्राम बन जाएगी. ठीक है. और दूसरा मैंने बोला इफ एच आर ई इज वेरी स्मॉल मीन्स इट्स वैल्यू इज वेरी स्मॉल. तो ये जो सोर्स है एक तरह के हम इसको कंसीडर नहीं करेंगे. तो हमारे पास कुछ इस तरह की डायग्राम बच्चों बन गई. ठीक है. सो नाउ दिस इज द मॉडिफाइड डायग्राम बाय यूजिंग द वैल्यूज ऑफ एच पैरामीटर्स. सो वी हैव दिस डायग्राम. सो इस डायग्राम को अगर हम देखें तो हमें इसको सॉल्व करके क्या निकालना है, एक तो फ्रीक्वेंसी निकालनी है ऑफ द ऑसिलेशंस एंड सेकंड हमने कंडीशन फाइंड आउट करनी है फॉर द सस्टेन्ड ऑसिलेशंस. क्लियर. सो नाउ व्हाट वी हैव, अगर मैं L1, L2 एंड दिस कैपेसिटर C को कोई वैसे इम्पिडेंसेस से रिप्लेस कर लूँ तो ताकि मुझे बाद में कैलकुलेशंस करने के लिए ईजी हो, तो मैं लिखता हूँ मॉडिफाइड फिगर इज. तो हमने क्या किया बच्चों, यहाँ पे हमारे पास था HIE, ये सोर्स हमने क्या कर दिया, खत्म कर दिया. एंड वी हैव अ रेजिस्टेंस और रिएक्टेंस विच इज Z1. मैं इसको Z1 इसलिए लिख रहा हूँ, अगर मैं इसकी रेजिस्टेंस आइटा ओमेगा L1 लिखूँ और इसकी लिखूँ 1/ωC, तो जब मैं कैलकुलेशंस करूँगा तो वो काफ़ी कॉम्प्लेक्स हो जाएगा. ठीक है. इन ऑर्डर टू मेक द प्रोसेस वेरी सिंपल वी कंसिडर इट Z1, दिस इज Z2 एंड दिस इज Z3. बाद में इनके एंड में जाके हम वैल्यूज फिल कर देंगे Z1, Z2, Z3. ठीक है. सो वी सिंपली राइट डाउन दिस इज Z1. यहाँ पे हमारे पास क्या है बच्चों, दिस इज एमीटर विच इज ग्राउंडेड एंड दिस इज वॉट, दिस इज द करंट सोर्स विच इज फर्दर कनेक्टेड टू दिस इज वॉट Z2. ठीक है. दिस इज हाउ मच HFE × IB. क्लियर बच्चों. एंड इनके पैरेलल हमने क्या लगा दिया, दिस इज Z3. जस्ट हमने नाम दे दिया, L1 को हमने रिएक्टेंस Z1 दे दिया, दिस इज Z2 एंड दिस इज Z3. ठीक है. तो हमारे पास ये सर्किट बन गया. ठीक है बच्चों. तो कैसे सॉल्व करना देखते हैं हम. वी नो द कंडीशन फ्रॉम द बार्क हेजन क्राइटेरिया द वैल्यू ऑफ A β इज +1. ठीक है. सो ए नहीं हमें पता, बी भी हमें नहीं पता. सो फ्रॉम दिस डायग्राम वी विल फाइंड आउट द वैल्यू ऑफ A और B. ठीक है. हमने फाइनली इस इक्वेशन में वैल्यूज रखनी है. ठीक है. सो व्हाट इज A बच्चों, इन केस ऑफ H पैरामीटर्स A इज -HFE
ZL divided by HIE plus delta H into ZL. What is ZL? ZL is the load resistance. ठीक है? So now, what is the meaning of the load resistance? अगर मैं diagram थोड़ा सा मैंने तो साफ कर दिया, अब अपनी copy में से देखो, जहां पे बच्चे मैंने L1 L2 बनाया था, मैंने बोला था L2 के corresponding हम क्या देखेंगे, output देखेंगे, किसके थ्रू देखेंगे, एक और हमने लगा ली इंडक्टेंस कॉइल विच इज L3। तो हमने क्या किया, द वोल्टेज अक्रॉस L3 इज द आउटपुट वोल्टेज एंड विच इज गिवन बाय दिस L2। क्लियर? वो आ कहां से रही है, मतलब द पोर्शन ऑफ द वोल्टेज अक्रॉस L2 इज द आउटपुट वोल्टेज। तो ये हमारे पास क्या है बच्चों, दीज आर द टर्मिनल जहां पे क्या लगा था हमारा L2। तो इन दोनों के बीच बीचकार जो भी हमारी रेजिस्टेंस है, दैट इज अवर आउटपुट रेजिस्टेंस। ठीक है? सो दैट वी विल फाइंड आउट। नाउ व्हाट वी हैव, व्हाट इज डेल्टा एच? डेल्टा एच को याद रखने के लिए आपको बताता हूं, वी हैव फोर पैरामीटर्स, एच आई ई, एच आर ई, एच एफ ई एंड एच ओ ई। ठीक है? ये दोनों चीजों तो बच्चों क्या है, जस्ट आर रेशियो। ठीक है? तो यूनिट इनके तो कोई है नहीं, नो यूनिट। ठीक है? दिस इज व्हाट, दिस इज द रिवर्स वोल्टेज गेन विच इज इनपुट वोल्टेज बाय आउटपुट वोल्टेज, दिस इज फॉरवर्ड करंट गेन आउटपुट करंट बाय इनपुट करंट, इनके तो कोई यूनिट्स है नहीं। ठीक है? दिस इज व्हाट, दिस इज एच आई ई, मतलब इनपुट रेजिस्टेंस, तो इसके यूनिट है आर वाले, ओहम। दिस इज व्हाट, आउटपुट इंपीडेंस, इसके रेजिस्टेंस के 1 बाय आर वाले यूनिट है। ठीक है? तो हमने डेल्टा एच किसको लिखना है, इन दोनों को आपस में मल्टीप्लाई कर देना है, तो बनेगा कि आर इंटू वन बाय आर कॉन्स्टेंट बन जाएगा, इन दोनों कॉन्स्टेंट्स को आपस में मल्टीप्लाई कर देना, तो बन के आ गया हमारा डेल्टा एच, एच आई ई इंटू एच ओ ई माइनस एच आर ई एंड एच एफ ई। सो दिस इज व्हाट, दिस इज अवर डेल्टा एच। ऑल्सो अभी मैंने बताया था, दिस इज व्हाट इन द ऑर्डर ऑफ 10^4, एच आर ई क्या है बच्चों, इन द ऑर्डर ऑफ हमारा क्या है एच आर ई, दिस इज 3 × 10^-4। एच एफ ई बच्चों हमारा क्या था, दिस इज रफली 250 एंड दिस इज व्हाट 3 × 10^-6। मैंने अभी बोला इफ दीज टू वैल्यूज आर वेरी स्मॉल, मीन्स एच आर ई एंड एच ओ ई, दीज आर वेरी स्मॉल, दिस इज इन द ऑर्डर ऑफ 10^-4, दिस इज इन द ऑर्डर ऑफ 10^-6। If these values are very small, if इसमें एक कौन small है, एच ओ ई स्मॉल होगी, इस टर्म में एच आर ई स्मॉल होगी, इफ एच आर ई एंड एच ओ ई आर वेरी स्मॉल, तो अब क्या करेंगे हम, दीज वैल्यूज आर वेरी स्मॉल, टू मेक द कैलकुलेशन इजी, easy, we will neglect delta H। देखो delta H में बच्चों दो terms हैं, एक में एच ओ ई आ रहा है, दूसरे में एच आर ई आ रहा है, एंड दोनों टर्म्स क्या है हमारी, बहुत छोटी हैं। अगर दीज टू क्वान्टिटीज आर वेरी स्मॉल, तो इनका डिफरेंस भी क्या होगा, बहुत थोड़ा होगा। तो हमने क्या किया, कैलकुलेशंस को सिंपल करने के लिए डेल्टा एच ओ को ऑलमोस्ट जीरो कर देंगे, तो वी विल कंसीडर डेल्टा एच इज रफली जीरो। ठीक है? अगर हमने इसको जीरो कंसीडर कर लिया, तो हमारी ऊपर जो इक्वेशन है ये क्या बन जाएगी, दिस इज सिंपली इक्वल टू माइनस एच एफ ई जेड एल डिवाइडेड बाई ओनली एच आई ई। ठीक है? तो मैंने इसको क्या कर दिया बच्चों, जीरो कर दिया। तो अब हम इस इक्वेशन को फाइंड आउट करेंगे कि ये इक्वेशन क्या बनेगी, क्योंकि हमें एक नंबर इक्वेशन में ए की वैल्यू और बीटा की वैल्यू रखनी है। सो आवर पर्पस इज टू फाइंड आउट द वैल्यूज ऑफ ए एंड बी। क्लियर? सो नाउ व्हाट इज दिस, दिस ZL इज व्हाट, द नेट रेजिस्टेंस बिटवीन दीज टू टर्मिनल्स। अगर सपोज मैं इनको नाम दे दूं, दिस इज पॉइंट पी, दिस इज पॉइंट ई एंड दिस इज पॉइंट क्यू, वैसे नाम दे दिया। ठीक है? means we want to find out the net resistance between E and Q. Clear?
तो हमें कैसे फाइंड आउट करने देखो. सो नाउ फर्स्टली वी विल सॉल्व फ्रॉम वन साइड. दीज टू रेजिस्टेंसेज आर इन द पैरेलल कनेक्शन. क्लियर. अगर इन दोनों को हम सॉल्व कर लें तो ये पैरेलल होके एक वन रेजिस्टेंस बन जाएगी. एंड उन दोनों का जो पैरेलल कॉम्बिनेशन होगा वो इसके क्या होगा बेटा, सीरीज में होगा. तो यहां से यहां तक की हमें रेजिस्टेंस पता चल गई. एंड दिस रेजिस्टेंस इज फर्दर इन द पैरेलल कनेक्शन विद जेड टू. ठीक है, तो हमें क्या पता चल जाएगा बेटा, नेट रेजिस्टेंस पता चल जाएगी ई एंड क्यू के बीच में. ठीक है, विच इज अवर जेड एल. ठीक है, सो नाउ फर्स्टली कौन कौन सी रेजिस्टेंस, एच आई ई एंड जेड वन आर इन पैरेलल. ठीक है, मैं यहाँ पे जेड वन किसको लिया था, मैंने एल वन को लिया था. मैं ये भी लिख सकता था जेड वन आइटा मेगा एल. तो क्या होगा, जेड वन अगर हम ये लिख दें आइटा मेगा एल, तो ये कैलकुलेशन करेंगे तो सारा सिस्टम कॉम्प्लेक्स हो जाएगा. ठीक है, हम क्या करेंगे, इन रेजिस्टेंसेस को सिंपल जेड वन जेड टू जेड थ्री लिख दिया, बाद में इनकी वैल्यूज रख देंगे इन एट द लास्ट स्टेप. ठीक है, सो नाउ व्हाट वी हैव एच आई ई एंड जेड वन, दीज टू रेजिस्टेंसेस आर इन पैरेलल. तो अगर हम इन दोनों रेजिस्टेंसेस का पैरेलल कनेक्शन सपोज जेड वन ले लें, लेकिन व्हाट इज जेड वन इज द नेट रेजिस्टेंस, नेट रेजिस्टेंस ऑफ किस किस की बच्चों, एच आई ई एंड जेड वन. तो हमें पता है पैरेलल कनेक्शन में फॉर्मुलेशन क्या होता है बच्चों. सपोज वी हैव दिस, दिस आर द टू आर वन आर टू इन द पैरेलल कनेक्शन. सो व्हाट इज द पैरेलल रेजिस्टेंस व्हिच इज आर वन आर टू डिवाइडेड बाय आर वन प्लस आर टू. ठीक है, तो जेड वन क्या बनी, चाहे आप इसको जेड डैश बोलो, विच इज इक्वल टू एच आई ई इन टू जेड वन बटा जेड वन एच आई ई प्लस जेड वन. ठीक है, सो नाउ दिस इज वॉट द नेट रेजिस्टेंस ड्यू टू दीज टू रेजिस्टेंसेस. अगर हम इन दोनों रेजिस्टेंसेस को रिप्लेस कर दें तो यहां पे हमारे पास अब कौन सी रेजिस्टेंस बन गई, दिस इज वॉट, दिस इज जेड डैश. क्लियर, तो हमें क्या दिख रहा है, अब दिस जेड डैश एंड दिस जेड थ्री आर इन द सीरीज कनेक्शन. सो नाउ जेड डैश एंड जेड थ्री आर इन सीरीज. तो इन दोनों की अब नेट रेजिस्टेंस जो आएगी, सपोज द नेम इज जेड डबल डैश, लेट द नेम इज जेड डबल डैश विच इज द सीरीज ऑफ जेड डैश एंड जेड थ्री. तो सीरीज में हमें सिंपल पता है बच्चों क्या होती है, आर वन प्लस आर टू. तो ये क्या बनेगी, जेड डैश प्लस जेड थ्री. ठीक है, सो नाउ व्हाट इज जेड डबल डैश विच इज इक्वल टू जेड डैश हमारी क्या है, दिस वन ई इंटू जेड वन डिवाइडेड बाई एच आई ई इन प्लस जेड वन, और बच्चों क्या कर दिया हमने, प्लस जेड थ्री. ठीक है, सो नाउ इसका एलसीएम लेंगे, एलसीएम लेके हमारे पास क्या बनेगा देखते हैं हम. सो एलसीएम अगर लेंगे तो जेड डबल डैश हमारा क्या बना, विच इज इक्वल टू एच आई ई इन टू जेड वन. एलसीएम बच्चों आया हमारा एच आई ई प्लस जेड वन, एच आई ई प्लस जेड वन. ठीक है, तो ऊपर तो आ गया हमारा एच आई ई जेड वन, और यहाँ पे डिवाइड बाय वन है तो वन से डिवाइड करेंगे यही टर्म आ जाएगी, उसको जेड थ्री से क्या कर दें, मल्टीप्लाई कर दें. तो बनेगा क्या हमारा, एच आई ई जेड थ्री प्लस जेड वन जेड थ्री. ठीक है बच्चों, तो थोड़ा सा सिंप्लीफिकेशन कर दें, एच आई ई दोनों टर्म्स में से कॉमन आ जाएगा, एच आई ई जेड वन प्लस जेड थ्री प्लस जेड वन जेड थ्री डिवाइडेड बाई एच आई ई प्लस जेड वन. ठीक है बच्चों, तो हमने क्या किया, जेड डैश और जेड थ्री का सीरीज कनेक्शन ले लिया. तो अब ये दोनों रेजिस्टेंसेस की बजाय हम एक रेजिस्टेंस लिख देंगे एंड द नेम इज व्हाट, जेड डबल डैश. ठीक है, मैं सिंपलीफाई कर रहा हूँ सर्कल को, आप स्टेप बाय स्टेप इसको समझते रहिए. अब नाउ हमने फाइंड आउट करनी है जेड एल एंड विच इज द रेजिस्टेंस बिटवीन ई एंड क्यू. एंड नाउ
Z double dash and Z2 are in parallel. These two are in the parallel. And what is ZL? ZL is the net resistance between E and Q, which is equal to, so हमने यहाँ पे फॉर्मूला लगा दिया बच्चों पैरेलल का, so which is equal to Z double dash Z2 divided by Z double dash plus Z2, ठीक है, ये हमारा क्या बच्चों Z double dash, और इसमें अगर हम वैल्यूज रख देंगे तो हमारी फॉर्मूलेशन क्या बनेगी, ZL बच्चों क्या बनेगी, this is equal to, ये है Z double dash, इसको यहाँ पे रख देते हैं, so this is HIE into Z1 plus Z3 plus Z1 Z3 divided by HIE plus Z1, ठीक है, अब क्या करें, साथ मल्टीप्लाई कर देते हैं किसके साथ, Z2 के साथ, और नीचे बच्चों हमारा क्या है, Z double dash plus Z2, ठीक है, सेम टर्म HIE Z1 plus Z3 plus Z1 Z2 divided by HIE plus Z1, ठीक है, और प्लस बच्चों हमारा Z2, ठीक है, अब इसका एलसीएम लेके हम इसको सॉल्व करेंगे, तो थोड़ा सा मेरे पास स्पेस की कमी है, आप ध्यान से इसको देखना, ZL which is equal to, so now this is what, इसमें तो सिंपल मल्टीप्लीकेशन हो जाएगी बच्चों, नीचे हमारा एलसीएम आएगा तो ये क्या बनेगा, एलसीएम हमारा आएगा एच आई ई प्लस जेड वन, ठीक है, मैं उस तरफ लिखने के लिए पहले इसको सॉल्व कर लेता हूँ, अगर हमारा एलसीएम आएगा दिस वन तो ऊपर तो हमारी सेम टर्म आएगी एच आई ई इंटू जेड वन प्लस जेड थ्री प्लस जेड वन जेड थ्री इंटू जेड टू डिवाइडेड बाई एच आई ई प्लस जेड वन डिवाइडेड बाई, अब यहाँ पे एलसीएम बच्चों क्या है एच आई ई प्लस जेड वन, ऊपर वाली सारी टर्म इस तरह से ही आ जाएगी विच इज एच आई ई इंटू जेड वन प्लस जेड थ्री प्लस जेड वन जेड थ्री प्लस, अब ये चीज इसके साथ मल्टीप्लाई हो जाएगी तो बनेगा क्या जेड टू इंटू एच आई ई प्लस जेड टू इंटू जेड वन, तो दो टर्म्स हमारे पास आ गई एच आई ई इंटू जेड टू प्लस जेड वन जेड टू, ठीक है, सो ये दोनों टर्म्स बच्चों कैंसिल होगी तो हमारे पास जेड एल क्या बना, तो मैं इसको सिंप्लीफाई करके लिखता हूँ एच आई ई इंटू जेड वन प्लस जेड थ्री प्लस जेड वन जेड थ्री इंटू जेड टू, ठीक है, आप इसको स्क्वायर ब्रैकेट में लिख लीजिए लाइक दिस डिवाइडेड बाय, अब देखो यहाँ पे एच आई ई इंटू जेड वन प्लस जेड थ्री, यहाँ पे भी है एच आई ई इंटू जेड टू, दोनों में से एच आई ई क्या आ गया बच्चों कॉमन आ गया, ठीक है, जेड वन जेड थ्री पहले लिखा हुआ है और एक जेड टू एक्स्ट्रा आ गया तो हमारे पास बना जेड वन प्लस जेड टू प्लस जेड थ्री, और दो टर्म्स हमारे पास हो रहे हैं जेड वन जेड थ्री जेड वन जेड टू, ठीक है, प्लस जेड वन जेड टू प्लस जेड वन जेड थ्री, तो ये बच्चों हमारे पास दिस इज व्हाट दिस इज अवर जेड एल, ठीक है, तो इसकी वैल्यू हम रखेंगे कहाँ पे इन दिस इक्वेशन एंड फर्दर फिर हम ए की वैल्यू रखेंगे इन इक्वेशन नंबर वन, ठीक है, तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ इसकी वैल्यू को थोड़ा ऊपर लिख लेता हूँ अपने बाद में हमने यूज करनी है, दिस इज व्हाट एच आई ई इंटू जेड वन प्लस जेड थ्री प्लस जेड वन जेड थ्री इंटू जेड टू डिवाइडेड बाई एच आई ई जेड वन प्लस जेड टू प्लस जेड थ्री प्लस जेड वन जेड टू प्लस जेड वन जेड थ्री, ठीक है, तो ये तो हमारा सॉल्व हो गया बच्चों, सो नाउ नेक्स्ट इज व्हाट, नेक्स्ट इज बीटा, तो हमें बीटा फाइंड आउट करना है, उसके बाद हम ए और बीटा दोनों को कहाँ पे रख देंगे इन इक्वेशन नंबर वन, ठीक है, तो ये हमारा सर्किट हो गया, ठीक है, अब बीटा कैलकुलेट करने के लिए मैं फिर से आपको फर्स्ट वाली डायग्राम के ऊपर लेके जाता हूँ, तो हमने क्या किया था बच्चों थोड़ा सा मैं दोबारा से बनाता हूँ डायग्राम, दिस इज ट्रांजिस्टर, दिस इज वीसीसी, दिस इज आरएफसी, ठीक है, तो यहाँ पे हमारे पास था
parallel combination of RE and CE. This is R1, R2, ठीक है. तो ये मेरे पास सर्किट था बच्चों, ठीक है. इस सर्किट में अगर हम देखें व्हाट इज बीटा, ठीक है, बीटा हमारे पास क्या है. बीटा इज द फीडबैक गेन, या ऐसे बोल दो गेन ऑफ फीडबैक नेटवर्क, ठीक है. तो बीटा हमारे पास क्या है बच्चों, गेन ऑफ फीडबैक नेटवर्क, ठीक है. हमने पढ़ा है फीडबैक एम्पलीफायर में हमारे पास ये क्या है, एम्पलीफायर है. दीज आर द इनपुट्स, दीज आर द आउटपुट्स ऑफ द एम्पलीफायर. दिस इज व्हाट, दिस इज द फीडबैक नेटवर्क. द इनपुट ऑफ द फीडबैक नेटवर्क इज द आउटपुट ऑफ द एम्पलीफायर. क्लियर बच्चों, हमने पढ़ा था. और द आउटपुट ऑफ द फीडबैक नेटवर्क विल मिक्स विद द इनपुट ऑफ द एम्पलीफायर. क्लियर. तो इस केस में दिस इज द इनपुट ऑफ द फीडबैक नेटवर्क एंड दिस इज द आउटपुट ऑफ द फीडबैक नेटवर्क. एंड ये कितनी है बच्चों, दिस इज वी नॉट. ये कितनी है बच्चों, दिस इज वी एफ. तो बीटा हमारा क्या बना, बीटा इज वॉट, दिट इज सिंपली इक्वल टू वी एफ बाय वी ओ. वी एफ इज वॉट, द फीडबैक वोल्टेज, एंड वी ओ इज वॉट, द आउटपुट वोल्टेज. So in this circuit, we have seen, we have two inductors L1 and L2 in the tuned circuit. Voltage hum output kahan se lete hain, across L2. Feedback kahan se karwate hain, across L1. Jo voltage across L1 hai, that is used as a feedback voltage for the amplifier. Clear? So this is what? So voltage across L1 divided by voltage across L2, ठीक है. तो इसको बच्चों हम यूज करेंगे, ठीक है. अब इसको मैं एक्सप्लेन करूंगा एच पैरामीटर वाले सर्किट से. एक चीज मेरे को आपको और बतानी थी जो मैं पहले बताना भूल गया. दिस इज अवर कॉमन एमीटर ट्रांजिस्टर. इन कॉमन एमीटर ट्रांजिस्टर वी हैव सीन इनपुट एंड आउटपुट के अंदर फेज डिफरेंस कितने का होता है बच्चों, आउटपुट एंड इनपुट आर आउट ऑफ फेज. आउट ऑफ फेज मींस बच्चों जो फेज डिफरेंस है वो कितना होता है, 180 डिग्री, ठीक है. तो जो सिग्नल जहां पे हम दे रहे हैं, तो ये वाला सिग्नल रिवर्स हो रहा है लाइक दिस. अगर इस तरह का सिग्नल दिया तो हमारे पास सिग्नल कुछ इस तरह का मिलेगा. एम्पलीफाई तो होगा बट उसकी जो पोलैरिटी है वो चेंज हो जाएगी, ठीक है. अगर यहां पे जो चीज हमें मिल रही है सिग्नल, और सेंटर से हमने इसको क्या कर दिया, अर्थ कर दिया. इफ हाई वोल्टेज इज देयर एंड द वोल्टेज एट दिस पॉइंट इज जीरो. क्लियर. सो नाउ दिस इज पॉजिटिव, दिस इज नेगेटिव, दिस विल पॉजिटिव एंड दिस इज नेगेटिव. सो नाउ 180 डिग्री इज द फेज शिफ्ट प्रोवाइडेड बाय द एम्पलीफायर एंड additional 180 degree phase given by L1 L2 circuit. Clear? This will provide 180 degree extra phase difference. Hence the total phase difference will be 360 degree. And we know that according to Barkhausen criteria, the net phase difference around the loop must be integral multiple of 2 pi. Clear? So now in this case the net phase is 360 degree, and so we will now we will find out the value of beta. So beta is what, voltage across L1 and voltage across L2. So now what is this, voltage across L1 is this one voltage and voltage across L2 is this one voltage, okay. Now we will find out the value of beta is the voltage across L1 to the voltage across L2. To find out the value of beta, we draw here the H parameter equivalent circuit of this oscillator. So what we have
this one. This is point E. This is grounded. This is HIE. And this ko bachcho humne naam diya tha Z1. This is Z2. And we have Z3 here. Clear? So now, this is base, ammeter, and this is collector. So the current flowing is IB, IC, this is HFE, IB. So let this is at the zero potential, and the current through this side is suppose I1, and the current through this is suppose I2. Clear? Just to make the calculations. So now, what is the potential across L1? Potential across L1 means the potential across this portion. Okay? So now this is what? This is current. Kitna flow kar raha, that is I1, and the resistance of this circuit, which is I1 into Z-. Clear? We have taken the net resistance of HIE and Z1 is Z-. Okay? Divided by voltage across L2. Voltage across L2 is how much? I2 Z2. Clear? Yes, point humne bacho liya point P. This is point Q. So I2 Z2 is the potential across EQ. Clear? Agar hum E se Q tak jayen from this path. Theek hai? Isko humne iska equivalent resistance de diya, which is suppose this is Z-. Clear? Agar E se hum chalein up to the point Q through this path. Theek hai? So it means that the current is how much? I1. So this is I1 Z-, which is equal to, so I will write here, I2 Z2, which is the potential between E and Q, which is equal to through this circuit also. So this is current I1. And what is the resistance from E to Q through this path? This is Z-, plus Z3, which is Z-, plus Z3. So Z-, plus Z3 ko maine kya naam diya tha bachcho? Z-. It means that I2 Z2, which is equal to I1 Z-. So main yahan pe likhunga, this is I1 Z-. So this will get cancelled. So we have Z-, by Z-. Clear? So we will put the now values of Z-, and Z-. So beta bachcho kya hai hamara? Z-. Kya tha bachcho? HIE and Z1 ka equivalent. So this is what? HIE Z1 divided by HIE plus Z1. Theek hai? Aur what is Z-? Z-, kya aa gaya? Z-, plus Z3. Maine likha hai Z-, kya hai to? Z-, plus Z3, which is equal to HIE Z1 plus Z3 plus Z1 Z3 divided by HIE plus Z1. ठीक है, मैंने इसको solve already करवा दिया. तो ये बच्चों क्या हो जाएगा? This will get cancel. तो बच्चों हमारे पास बचा क्या? HIE Z1 divided by HIE Z1 plus Z3 plus Z1 Z3. ठीक है, तो मैं एक बार से फिर से लिख लेता हूँ. What is our beta? Beta is HIE Z1 divided by HIE Z1 plus Z3 plus Z1 Z3. Clear? So now what we have done, we have calculated the value of A as well as beta. So we will put the value of A and beta in equation number 1. अब हमें इस डायग्राम की जरूरत है नहीं, तो इसको हम खत्म कर देंगे, ठीक है? And for the value of A, we know that the value of ZL is this much, ठीक है? Now put A beta in equation 1 or using ZL. वो हमारा ZL है, ठीक है? So now what we have? So what is A? A is what you minus HFE ZL by HIE. Aur ZL bachcho hamara kya hai? That is ZL 1 HIE H1 plus H3 plus Z2
Z1 Z3 इनटू बच्चों Z2 भी है साथ में, डिवाइडेड बाय HIE प्लस इनटू Z1 Z2 Z3 प्लस दो टर्म्स है हमारे पास Z1 Z2 Z3 ठीक है, Z1 Z2 Z1 Z3 ये हमारा कौन आ गया, सिर्फ एक ही वैल्यू होगी विच इज दिस वन, और इसमें हमने ZL रख दिया दिस वन ठीक है। अब बीटा मल्टीप्लाई करते हैं इनटू बीटा, बीटा इज व्हाट HIE इनटू Z1 डिवाइडेड बाय HIE इनटू Z1 Z3 वी हैव दिस वन क्लियर। अब क्या कैंसिल होगा बच्चों देखो, दिस इज इक्वल टू 1 फ्रॉम द इक्वेशन नंबर 1 ठीक है। तो अब इसको सॉल्व करते हैं, HIE बच्चों HIE से कैंसिल हो गया, ये ऊपर वाली सारी टर्म इस तरह कैंसिल होगी, तो हमारे पास बचा क्या माइनस HFE ऊपर Z1 एंड दिस इज व्हाट Z2 डिवाइडेड बाय वी हैव HIE इनटू Z1 Z2 Z3 प्लस बच्चों दो टर्म्स हमारे पास और हैं Z1 Z2 Z1 Z3 विच इज इक्वल टू 1 ठीक है। सो वी हैव दिस टर्म ठीक है। तो अब इसको क्या करेंगे, इसको क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करते हैं, तो ये टर्म सारी हमारी क्या आ जाएगी इस साइड पे आ जाएगी। क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करने के बाद हम क्या लिखेंगे इसको, तो हमारी ये सारे टर्म इस साइड चलेगी विच इज HIE Z1 Z2 Z3 Z1 Z2 Z1 Z3 तो नीचे से ये खत्म हो जाएगी ठीक है बच्चों। अब ये नेगेटिव टर्म ये पॉजिटिव टर्म्स इसको भी दूसरी साइड पे ले जाएंगे, तो टर्म क्या बन जाएगी HIE Z1 Z2 Z3 इसमें है बच्चों Z1 Z2 इसमें भी है Z1 Z2 तो Z1 Z2 क्या आ गया दो टर्म्स में से कॉमन आ गया, अंदर क्या आया हमारा 1 HFE उधर जाके पॉजिटिव हो गया प्लस द लास्ट टर्म इज Z1 Z3 विच इज 0 ठीक है। सो नाउ Z1 Z2 Z3 Z1 क्या है बच्चों हमारी, दिस इज द इंडक्टेंस कॉइल L1, इट्स इम्पीडेंस इज व्हाट आइटा ओमेगा L1, बट नाउ वी हैव टू रेजिस्टेंसेस टू इंडक्टर कॉइल्स L1 एंड L2, सो वी हैव Z1 द रिएक्टेंस ऑफ दिस is iota omega L1, but due to presence of L2 we have some mutual inductance between L1 and L2, so we will write down one more component of reactance due to the mutual inductance between L1 and L2 ठीक है। तो हम यहाँ पे लिखेंगे iota omega L1 plus iota omega M ठीक है। Similarly for Z2 बच्चों क्या लिखेंगे फिर हम, इसकी रेजिस्टेंस लिखनी है तो दिस इज व्हाट आइटा ओमेगा L2 प्लस अ कंपोनेंट ड्यू टू म्यूचुअल इंडक्टेंस विच इज आइटा ओमेगा M ठीक है। तो ये आप थोड़ा सा ध्यान रखना इस चीज के लिए। एंड Z3 इज व्हाट ड्यू टू कैपेसिटर की जो रिएक्टेंस है दिस इज व्हाट 1 आइटा ओमेगा C, आइटा ऊपर मल्टीप्लाई कर देते हैं नीचे बना आइटा स्क्वायर ओमेगा C विच इज नेगेटिव आ गया ये माइनस आइटा बाई ओमेगा सी ठीक है। तो ये हमारी Z1 Z2 एंड Z3 की वैल्यूज आ गई, तो इनको रखते हैं हम इस इक्वेशन में। सो व्हाट वी हैव HIE Z1 Z2 Z3 मतलब तीनों का सम, तो सम करेंगे तो क्या आएगा बच्चों दिस प्लस दिस तो सभी में से आइटा ओमेगा अगर हम कॉमन निकाल दें तो बचेगा क्या L1 प्लस L2 प्लस यहाँ पे बच्चों 2m ठीक है। एंड यहाँ पे हमारे पास आइटा ओमेगा नहीं है तो हम क्या करेंगे अगर इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई करें माइनस आइटा ऊपर भी ओमेगा लगा लिया नीचे क्या बन जाएगा बच्चों ओमेगा स्क्वायर सी ठीक है। तो आइटा ओमेगा बाहर निकालने से क्या बनेगा -1 ओमेगा स्क्वायर सी ठीक है बच्चों। तो ये हमारी क्या फर्स्ट टर्म बन गई विच इज दिस वन एंड सेकेंड टर्म इज Z1 Z2 दिस इज Z1 दिस इज Z2 इसमें से भी आइटा ओमेगा आ रहा है इसमें से भी आइटा ओमेगा आ रहा है तो ये क्या बनेगा आइटा ओमेगा स्क्वायर। तो अब क्या बनेगा बच्चों
फर्स्ट टर्म बनेगी एल वन प्लस एम, सेकेंड टर्म एल टू प्लस एम, सिंपल मैथमेटिक्स है, आप खुद कर सकते हो वैसे ही है, ठीक है, इंटू वन प्लस एच एफ ई प्लस जेड वन जेड थ्री, जेड वन इज दिस वन विच इज आईटा ओमेगा, कॉमन कर लिया मैंने, एल वन प्लस एम इंटू जेड थ्री, जेड थ्री इज दिस वन, ठीक है। सो इसमें हम कौन सी वैल्यू यूज करेंगे, ये वाली, सो दिस इज वॉट माइनस आईटा ओवर ओमेगा सी विच इज इक्वल टू जीरो, ठीक है। तो अब इसको हम सिंप्लीफाई करते हैं, तो इक्वेशंस क्या बनेंगी तो उसको देखेंगे हम लोग। सो नाउ व्हाट वी हैव, सो ये आईटा स्क्वायर ओमेगा स्क्वायर बन गया बच्चों, आईटा स्क्वायर इज व्हाट माइनस वन, ठीक है, और ओमेगा स्क्वायर साथ में आ गया, और यहाँ पे हमारे पास ये है आईटा, ये भी है आईटा, आईटा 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 स्क्वायर, और साथ में नेगेटिव है वो, इसको प्लस कर देगा, ठीक है। तो हमारे पास क्या बना, सो वी हैव एच आई ई इंटू आईटा ओमेगा हमारा बाहर आ गया, इंटू हमारे पास अंदर क्या बचा, एल वन प्लस एल टू प्लस टू एम माइनस वन बाई ओमेगा स्क्वायर सी प्लस। अब ये क्या बच्चों, दिस इज आईटा स्क्वायर विच इज माइनस वन एंड दिस इज ओमेगा स्क्वायर इंटू एल वन प्लस एम इंटू एल टू प्लस एम एंड द लास्ट कॉम्पोनेंट इज वन प्लस एच एफ ई, ठीक है। और इस लास्ट वाले केस में से आईटा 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 स्क्वायर बनेगा माइनस वन, और ये नेगेटिव को उसने प्लस कर दिया, तो मतलब ये आईटा और ये नेगेटिव आईटा खत्म हो गया, ठीक है। ओमेगा ओमेगा के साथ बच्चों क्या हो गया हमारा, कैंसिल हो गया, ठीक है। तो थर्ड टर्म बच्चों हमारी क्या बनी, एल वन प्लस एम बाई सी विच इज इक्वल टू जीरो, ठीक है। तो इस इक्वेशन को अगर हम ध्यान से देखें, फर्स्ट टर्म इज इमेजिनरी, सेकंड एंड थर्ड टर्म्स आर रियल टर्म्स, ठीक है। राइट हैंड साइड हमारे पास क्या है, जीरो, ठीक है। तो हम कंपेयर करते हैं, कंपेयर इमेजिनरी पार्ट्स, लेफ्ट हैंड साइड पे हमारे पास क्या बच्चों, इमेजिनरी पार्ट एच आई ई इंटू ओमेगा इंटू एल वन प्लस एल टू प्लस टू एम माइनस वन बाई ओमेगा स्क्वायर सी विच इज इक्वल टू जीरो, ठीक है। ओमेगा फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑसिलेशन है, जीरो हो नहीं सकती। एच आई ई हमने ऑलरेडी बताया, दिस इज वॉट इनपुट इम्पिडेंस ऑफ द ट्रांजिस्टर, ये भी जीरो नहीं हो सकता। तो इन दोनों चीज़ों को हम जीरो के साथ डिवाइड कर सकते हैं, तो ये चीज़ें क्या हो जाएंगी बच्चों, खत्म हो जाएंगी, ठीक है। और यहाँ से हमारे पास क्या बनेगा, ओमेगा स्क्वायर सी को दूसरी साइड पे ले जाते हैं, दिस इज एल वन प्लस एल टू प्लस टू एम विच इज इक्वल टू वन बाई ओमेगा स्क्वायर सी, ओमेगा स्क्वायर को इस तरह ऊपर ले जाते हैं और वो सारे टर्म नीचे ले जाते हैं, ठीक है, एल वन प्लस एल टू प्लस टू एम। तो बना क्या बच्चों, दिस इज ओमेगा विच इज अंडर रूट ऑफ सी, नीचे आ गया, तो बना क्या बच्चों, अंडर रूट ऑफ एल वन प्लस एल टू प्लस टू एम, जब सी नीचे आएगा तो इसके साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा एंड वी हैव दिस, क्लियर। सो नाउ इसको थोड़ा सा लिखते हैं दोबारा से, सो ओमेगा इज व्हाट, ओमेगा इज बच्चो टू पाई एफ, सो दिस इज व्हाट टू पाई एफ। तो फ्रीक्वेंसी का फॉर्मूलेशन क्या बना, फ्रीक्वेंसी का फॉर्मूलेशन है बच्चों वन बाई टू पाई अंडर रूट ऑफ एल वन प्लस एल टू प्लस टू एम इंटू सी, ठीक है। तो ये हमारा फॉर्मूलेशन आ गया जो हमें फाइंड आउट करना था, फ्रीक्वेंसी हमारी बनी बच्चों वन बाई टू पाई अंडर रूट ऑफ एल वन प्लस एल टू प्लस टू एम इंटू सी, ठीक है। फ्रीक्वेंसी तो हमारी आ गई, अब कंडीशन ऑफ सस्टेन्ड ऑसिलेशंस क्या बनेंगी, दैट वी हैव टू फाइंड आउट, ठीक है। अब हमने क्या किया, हमने कंपेयर किया पहले रियल पार्ट, नाउ वी विल कंपेयर इट्स, सॉरी फ्रीक्वेंसी तो बच्चों हमारे पास आ गई, नाउ वी विल फाइंड आउट द कंडीशन ऑफ द सस्टेन्ड ऑसिलेशंस, ठीक है। पहले हमने कंपेयर किया इसका इमेजिनरी पार्ट, नाउ वी विल कंपेयर इट्स रियल पार्ट, नाउ कंपेयरिंग अ रियल पार्ट, वी हैव
what we have, this is omega square minus omega square L1 plus M, L2 plus M, 1 plus HFE plus L1 plus M by C equal to 0, ठीक है? तो ये हमारी इक्वेशन है बच्चों, इसको अगर हम दूसरी साइड पे लेके जाएं तो ये पॉजिटिव हो जाएगा, तो हमारी इक्वेशन कुछ तरह की बन जाएगी, आफ्टर अ लिटल अरेंजमेंट वी हैव दिस काइंड ऑफ इक्वेशन, ठीक है? अगर इसमें से हम देखें L1 plus M दोनों साइड से हमारा क्या हो गया बच्चों, कैंसिल हो गया, तो हमारा बना क्या 1 plus HFE which is equal to, ये नीचे आ जाएगा, ठीक है? तो ये बनेगा क्या 1 by omega square C, ये omega square बच्चों नीचे आ गया, और ये नीचे आ गया L2 plus M, ठीक है? ये हमारा आ गया omega square C into L2 plus M, clear? So now we have studied what is omega square. Omega square बच्चों हमारा क्या है? This is what omega square अभी हमने find out किया था. This is 1 by L1 plus L2 plus 2M in C. अगर C को इधर multiply कर दें तो बच्चों बनेगा क्या? Omega square C is what L1 plus L2 plus 2M. ठीक है? नीचे हमारे पास है omega square C. इसकी वैल्यू रख दें तो ये टर्म ऊपर चली जाएगी, तो ये बनेगा क्या बच्चों L1 plus L2 plus 2M divided by बच्चों क्या आएगा L2 plus M, ठीक है? तो अब क्या करेंगे, ये 1 है इसको दूसरी साइड पे ले जाएंगे, तो थोड़ी सी कैलकुलेशन हमें और करनी पड़ेगी फाइनल रिजल्ट तक जाने के लिए. सो व्हाट वी हैव HFE which is equal to L1 plus L2 plus 2M divided by L2 plus M minus 1. तो HFE बच्चों LCM आया हमारा L2 plus M, ऊपर बना L1 plus L2 plus 2M, और ये negative minus L2 minus M. L2 L2 cancel, एक M cancel हो जाएगी. तो बच्चों हमारे पास बना क्या HFE which is equal to L1 plus M by L2 plus M. So this is what, this is called as condition for sustained oscillations. किसके लिए बच्चों? In Hartley oscillator. मतलब L1 plus M एंड L2 plus M की जो रेशियो है वो किसके आसपास होनी चाहिए बच्चों? HFE के आसपास होनी चाहिए. हमने पहले देखा था HFE, दिस इज व्हाट, दिस इज फॉरवर्ड करंट गेन, एंड इसकी वैल्यू बच्चों होती किस रेंज में है? दिस इज व्हाट हमने बोला था, दिस इज रफली इन ऑर्डर ऑफ 300, ठीक है? मतलब L1 plus M और L2 plus M की रेशियो बच्चों किसके आसपास होनी चाहिए? इसके आसपास होनी चाहिए, ठीक है? इस तरह से आप ये आर्टिकल बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको करना, ठीक है? सो अगर आपको ये मेरा लेक्चर पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करिए. थैंक यू.